عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الحمد لله حمد الشاكرين وأفضل الصلاة وأكمل السلام على سيد الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. सैयदी सरकार शाह इमाम अहमद रज़ा खां फाजिल बरेलवी फरमाते हैं, पेश हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे, पेश हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे, या रसूल अल्लाह आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे। और वो साते दी है खुदा ने दामने महबूब को, वो साते दी है खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे, जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे, और हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, मिसले फारस नजद के किले गिराते जाएंगे, और खाक हो जाए अदुजल कर मगर हम तो रजा दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। मैं तौहीद के मैकशो शराब इश्क नबी के मस्तो, कादरी रंग में रंगने वालों, हनफी ढंग में चलने वालों, बरेलवी कहने और कहलवाने पर फख्र महसूस करने वालों, यानी खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों, आइए सबसे पहले इंतहाई खुलूस व मोहब्बत के साथ गुम्बदे खजरा की जानिब लौ लगाकर भीख देने वाले आका व मौला शफीउल मुज़निबीन अनीसुल ग़ालिबीन रहमतुल आलमीन ताहा व यासीन जनाब अहमदी मुज्तबा मुहम्मद अली मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में बुलंद आवाज से दुरूद व सलाम का नजराना पेश करें। पढ़िए बाबा से बुलंद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदीना व मौलाना मुहम्मद मादनी जूदी वल करम वालिहि किराम वबनिहि करीम मुबारक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या सैयदी या हबीब या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम। सबसे पहले मैं मुबारकबादी पेश करना चाहता हूँ उन नौजवान कमेटी को जिन्होंने आज महफिल मिलाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजाया। इस ज़िम्न में मैं हज़रत अल्लामा इब्ने जौज़ी, बड़े फ़कीह मुहद्दिस अपने वक्त के गुजरे हैं, उनकी बड़ी मारकतुल आरा किताब बयानो मिलाद नबवी है, उसमें आप फरमाते हैं कि जो शख्स भी अगर मिलाद पर एक दिरहम खर्च करता है तो किताब में फरमाते हैं कानल मुस्तफा लहू शाफियाँ व मुशफा, कि जो शख्स भी मिलाद पर एक रुपया खर्च करता है तो अल्लाह के नबी कल बरोज़े हश्र उसके लिए शाफे, यानी उसकी शफात फरमाते हैं। तो लायक मुबारकबाद है वो लोग जिन्होंने आज महफिल का इनेकाद किया, और आप भी काबिले मुबारकबाद हैं कि ऐसी बाबरकत मजलिस में बैठे हुए हैं। आज मैं आपके सामने जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से
قرآن و حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں پیش کروں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ میری زبان پر کلمۃ الحق جاری و ساری فرمائے. جشن عید میلاد النبی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کی تاریخی خوشی میں مسرت و شادمانی کا اظہار ہے. اور یہ ایسا عمل ہے جس سے ابو لہب جیسے کافر کو بھی فائدہ پہنچتا ہے. تو اگر ابو لہب جیسے کافر کو میلاد النبی کی خوشیاں منانے میں ہر پیر کو عذاب میں تخفیف نصیب ہو سکتی ہے تو اس مومن مسلمان کی سعادت کا کیا ٹھکانہ ہوگا کہ جس کی زندگی میلاد النبی کی خوشیاں منانے میں بسر. جشن میلاد النبی کا عمل مسلمانوں کو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام جیسے اہم فرائض کی رغبت دلاتا ہے اور قلب و نظر میں ذوق و شوق کی فضا ہموار کرتا ہے. صلاۃ و سلام بذات خود شریعت میں بے پناہ نوازش و برکات کے باعث ہیں. جس طرح اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کی عظمت کے طفیل ماہ رمضان کو امتیاز اور فوقیت عطا فرمایا، اسی طرح ماہ ربیع النور کے امتیاز اور انفرادیت کی وجہ یہ ہے کہ اس میں صاحب قرآن کی تشریف آوری ہوئی ہے. یہ ماہ مبارک حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے صدقے جملہ مہینوں پر نمایاں فضیلت اور امتیاز کا حامل ہے، لہذا شب میلاد شب قدر سے بھی افضل ہے. اگر شب قدر نزول قرآن اور نزول ملائکہ کی رات ہے تو شب میلاد یہ خود مصطفیٰ کی آمد کی رات ہے. تو اگر قرآن نہ ہوتا، اگر حضور نہ ہوتے تو نہ قرآن ہوتا، نہ نظام ہوتا، نہ شب قدر ہوتی، نہ شب برد ہوتی، نہ کوئی اور راتیں ہوتی. یہ ساری فضیلتیں، ساری عظمتیں، ساری بہاریں میلاد مصطفیٰ کا ساتھ ہے. لہذا محفل میلاد شب قدر سے بھی افضل ہے. اس کائنات انسانی پر اللہ رب العزت نے بے حد و حساب احسانات و انعامات فرمایا، انسان پر بے پایا نوازشات و مہربانیاں کی، اور یہ سلسلہ ابد الآباد تک جاری و ساری رہے گا. ذات باری تعالیٰ نے ہمیں لاتعداد نعمتوں سے نوازا، جن میں سے ہر نعمت دوسری نعمت سے پڑھ کر ہے، لیکن اس نے کبھی کسی نعمت پر احسان نہیں جتلایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں لذت و توانائی سے بھرپور طرح طرح کے کھانے عطا کیے، پینے کے لیے خوش ذائقہ مختلف مشروبات دیے، دن اور سکون کا ایک ایسا نظام الاوقات فراہم کیا جو سکون و آرام کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے ضروریات زندگی کا کفالت کرتا ہے. سمندروں، پہاڑوں اور خلائے بسیط کو ہمارے لیے مسخر کر دیا، ہمیں اشرف المخلوقات بنایا اور ہمارے سر پر بزرگی و عظمت کا تاج رکھا. والدین، بہن بھائی اور اولاد جیسی نعمتوں کی ارزانی فرمائی، عالم انفس و آفاق کو اپنی ایسی عطاؤں اور نوازشوں سے فیضیاب کیا کہ ہم ان کا ادراک کرنے سے بھی قاصر ہیں. لیکن وہ رب العالمین کبھی بھی کسی نعمت پر احسان نہیں جتلایا، لیکن جب بات اس نبی کی آئی، جب خدائے بزرگ و برتر نے اپنے حریم کبریائی سے اس نوع انسانی کی طرف اپنے حبیب کو بھیجنا چاہا تو عام لوگوں سے خطاب نہیں کیا بلکہ مومنین سے خطاب کیا اور ارشاد فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مومنوں پر بڑا احسان ہے، کرم ہے کہ اس نے اسی میں سے ایک عظمت والا رسول بنا دیا. احسان ہے. اب آپ اس آیت پہ غور کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نعمت پر خوشی منانا یہ تقاضائے ابوبتیوں بندگی ہے. لیکن قرآن مجید نے جو ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا وہ اس سے زیادہ تعجب خیز ہے. اللہ پاک فرماتا ہے لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اللہ پاک لوگوں سے خطاب ہے کہ لوگوں، اگر تم میرا شکریہ ادا کرو گے تو میں اپنی نعمتوں کا تم پر اضافہ کروں گا، اور ساتھ ہی گرفت بھی فرما دی کہ اگر
मेरी नियमत का इनकार करोगे तो बिला शक्को शुबा मेरी पकड़ बहुत सख्त। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि कायनात में हुजूर से बढ़कर कोई नियमत है या नहीं? नहीं है। जब कायनात में हुजूर से बढ़कर कोई नेमत नहीं, लिहाजा हम अहले सुन्नत वल जमात नबी की आमद का तज़किरा करते हैं, जुलूस की शक्ल में हुजूर की आमद का खुशियां मनाते हैं और महफिल मिलाद रसूल इनेकाद करते हैं। और कुरान पाक में अल्लाह का इरशाद भी है, वा अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, कि तुम अपने रब की नेमतों का खूब खूब चर्चा करो। जश्न ईद मिलादुन नबी के हवाले से मैंने आपको बताया कि मैं गुफ्तगू करूंगा कि हुजूर की जो विलादत हुई और हम लोग जो इसको सेलिब्रेट करते हैं, इसको मनाते हैं, तो एक बहुत अहम सवाल लोगों के जहन में उभरता है कि क्या कुरान और अहादीस में इसका सबूत मिलता है। और चूंकि जो लोग मस्जिद में मेरा खिताब सुने होंगे वो बखूबी वाकिफ होंगे इस बात से, चूंकि मैंने मुसलसल दो जुमे में कुरान के हवाले से हुजूर का मिलाद साबित किया। और मैं चाहूंगा कि मुख्तसरन यहां भी बता दूं कि अल्लाह तबारक व ताला ने अपने महबूब का मिलाद कुरान में मुतअद्दिद मकामात पे फरमाया। दूसरे पारे के अंदर अल्लाह पाक फरमाता है, इन्ना अरसलना इलैकुम रसूलन शा इन्ना अरसलना इलैकुम रसूला, कि बिला शक कि हमने तुम्हारे दरमियान तुम्ही में से एक रसूल भेजा। आगे और बढ़े तो छठे पारे के अंदर फरमाता है, या अय्युहन नासु कद जाअकुमुर रसूलु बिल हक मिन रब्बिकुम फआमिनु खैरल लकुम, कि ऐ लोगों बिला शक शुबा अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से तुम्हारे पास एक रसूल तशरीफ ले आया, लिहाजा तुम अपनी बेहतरी के लिए उन पर ईमान लाओ। तो मुतअद्दिद मकामात पे अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब की विलादत का तज़किरा किया। दीगर अंबियाए किराम अलैहिम सलातो व तस्लीम के हवाले से भी अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में उनके मिलाद का तज़किरा किया है। हजरत यहया अलैहिस सलाम, हजरत ईसा अलैहिस सलाम, हजरत आदम अलैहिस सलाम, इन सब का तफसीली विलादत का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में इरशाद फरमाया। तो कुरान से हमें सबूत मिलता है कि हम अपने नबी की विलादत का जश्न मनाएं। लेकिन आज मैं जो आपको हदीस पेश करना चाहता हूं वो बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की हदीस है, जिन पर लोगों का इत्तफाक है। कहा ही जाता है कि जो हदीस बुखारी और मुस्लिम दोनों में हो तो अहले सुन्नत वल जमात और उलमा के नजदीक उसे मुत्तफक अलैह कहा जाता है, यानी इस पर लोगों का इत्तेफाक है। तो मैं बताना चाहता हूं बरमला कि जब हमारे और आपके नबी मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करते हैं तो क्या देखते हैं आप कि यहूदी एक दिन रोजा रख रहे हैं। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम रोजा क्यों रखते हो? तो यहूदी ने कहा, हादा यौमुन सालिहुन, हादा यौमुन नज्जल्लाहु बनी इसराइल मिन अदुविहिम फसामहु मूसा क़ाल नबीय्यु फसूमूहु। यहूदी ने कहा कि ये दिन मुबारक दिन है, इस दिन अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे पैगंबर मूसा को फिरौन से निजात दिलाया और बनी इसराइल को और हजरत मूसा अलैहि सलाम को उनके चंगुल से आजाद किया और आसानी के साथ दरियाए नील को अबूर कर दिया है। लिहाजा इस दिन को हम अजीम मानते हैं और शुक्राने के तौर पर हम रोजा रखते हैं। जब यहूदी ने ये हुजूर से अर्ज किया तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वो रसूल जो हमेशा यहूदियों की मुखालिफत का हुक्म दिया करते थे और फरमाते थे कि यहूदियों से मुशाबिहत इख्तियार न करो, और यहां तक फरमाया कि अगर यहूदी एक रोजा रखता है तो तुम दो रोजा रखो, एक रोजा पहले या एक रोजा बाद में मिला लो। तो वो नबी जब नबी ने हमारे ये कलाम को जब सुना तो फरमाया कि जब एक मूसा की कौम जब मूसा के फतहयाबी पर रोजा रखकर खुशी का तज़किरा कर रही है, उनके खुशी पर रश कर रही है, तो मैं बहैसियत नबी मूसा पर इनकी कौम से ज्यादा हक रखता हूँ। लिहाजा सहाबा-ए-किराम को हुक्म दिया कि तुम भी इस दिन रोजा रखो।
इस दिन रोजा रखा करो। अब इमाम इब्ने हजर अस्कलानी जो हुज्जतुल मुहद्दिसीन है, हुज्जतुल मुहद्दिसीन, और ये आज के बुजुर्ग नहीं बल्कि ये 700 हिजरी के बुजुर्ग हैं, उनसे पूछा गया, हुज्जतुल मुहद्दिसीन बहुत बड़े आलिम मुहद्दिस गुजरे हैं, उनसे पूछा गया कि हुजूर मिलादुन नबी मनाने पर आपका फतवा क्या है और आपकी दलील क्या है। तो हजरत इमाम इब्ने हजर अस्करानी फरमाते हैं कि लोगों, जब हुजूर खुद मदीना पहुंचकर यौम मूसा मनाया था, तो जब हुजूर यौम मूसा मना रहे हैं तो हम गुलामाने मुस्तफा यौम विलादत मुस्तफा क्यों ना मनाए। ये इमाम इब्ने हजर अस्करानी का कौल है और इसको इमाम जलालुद्दीन सुयूती ने हसनुल मकसिद फी अमलिल मौलिद में रिवायत किया। तो पता क्या चला कि हुजूर का मीलाद मनाना ये आज की बात नहीं है, आज से 700 साल पहले के बुजुर्ग इमाम इब्ने हजर अस्कलानी। ये तो थी एक बात। अब मैं जो हदीस आपके सामने पेश करना चाहता हूं, बगौर आप मेरी तरफ तवज्जो हो, बुखारी शरीफ में 4 जगह ये हदीस मौजूद है। बुखारी शरीफ के अंदर किताबुल ईमान, किताबुल मगाजी और किताब बाबुल एहतिसाम और किताबु तफसीर, और सही मुस्लिम किताबु तफसीर और जामे तिर्मिजी किताबु तफसीर, ये सिहा सित्ता की किताब है। और मैंने पहले ही बताया कि बुखारी और मुस्लिम में जो हदीस मौजूद हो उसको, उस हदीस को मुत्तफक अलैह कहा जाता है। और इसके रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास और हजरत फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा दोनों। एक यहूदी ने हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास और हजरत उमर दोनों से पूछा, क्या उमर, तुम्हारे पास एक ऐसी आयत तुम्हारे कुरान में है कि अगर वो आयत हमारे तौरात में उतरती तो हम उस दिन को बतौर ईद मना लेते, बतौर ईद मना लेते। और ये जो मैं रिवायत पेश कर रहा हूं ये इसलिए कि आज जब ईद मिलादुन नबी जब हम लोग सेलिब्रेट करते मनाते हैं तो लोगों का एतराज होता है कि ये तीसरी ईद इन्होंने कहां से निकाल ली। इस्लाम में तो सिर्फ 2 ईदें हैं, ईद उल फितर और ईद उल अजहा, ये तीसरी ईद कहां से निकाल ली। तो मैं आज आपको बुखारी और मुस्लिम शरीफ से बता रहा हूँ, गौर से सुनिएगा। वो यहूदी कहता है कि अगर वो आयत हमारी तौरात में उतरती तो हम इस दिन को बतौर ईद मना लेते। ये बुखारी में भी है और मुस्लिम में भी है, लेकिन मैं जामे तिर्मिजी शरीफ से आपसे पढ़ता हूँ। तो हजरत फारूक आजम और एक रिवायत के मुताबिक हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि ये बताओ वो कौन सी आयत है कि जो आयत अगर तुम्हारी किताब तौरात में उतरती तो तुम उस दिन को बतौर ईद मना लेते, बतौर ईद मनाते। तो वो यहूदी कहता है ये जो तकमीले दीन की आयत है, अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कुरान मजीद में, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, कि आज मैंने तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास का जवाब सुनिए, आला करा इब्न अब्बास, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व इंदहु यहूदीयुन فقال لو انزلت هذه علينا لاتخذنا يومها عيدا। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने कहा कि तुम इस आयत के बारे में बताते हो कि हम ईद नहीं मनाते, खुदा की इज्जत की कसम इस आयत के जमीन पर उतरने की वजह से हम पहले ही 2 ईदे मनाते हैं। ये आयत अराफात में उतरी तो अराफात भी मुसलमानों की, और ये आयत जुमा के दिन उतरी तो जुमा भी मुसलमानों की। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने फरमाया कि इस आयत के उतरने की वजह से हम पहले ही 2 ईदे मनाते हैं। अब मेरा सवाल ये है कि अगर उस नबी पर एक आयत उतरे तो वो ईद का दिन है, तो जिस दिन सारी आयतों वाला रसूल आया, कुरान वाला रसूल आया, अगर वो जिस दिन तशरीफ लाए वो एक ईद क्या करोड़ों ईदों का दिन है। ये सारी ईदें ईदतें ईद विलादत मुस्तफा में कुर्बान हो।
तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं, बाज लोगों के जहन में ये बिल्कुल बात आती है कि इस्लाम में सिर्फ दो ईदें हैं और उनके जहन में ये हैजान पैदा होता है, जहन में ये बदगुमानी आती है कि इस्लाम में सिर्फ दो ईदें हैं और कहीं लिखा मिले, यही अगर लिखा मिले जश्न ईद मिलादुन्नबी तो कहते माशाल्लाह इन्होंने शिर्क कर दिया, बिदत कर दिया, इस्लाम में तो सिर्फ दो ईदें हैं, ये तीसरी हद तीसरी ईद कहां से आ गई। सुनो मैं बता रहा हूँ, बुखारी मुस्लिम तिर्मिज़ी से आ गई, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास और हजरत फारूक आजम के हदीस से आ गई। इस्लाम में जो सिर्फ दो ईदें कहते हैं, एक ईद उल फित्र हुई और एक ईद उल अज़हा, कुर्बानी अरफात में होती है या मीना में, कहा होती है मीना में, तो मीना मुसलमानों की है। और हदीस की रूह से फरमाते हैं फइन्नहा नज़लत फी यौम ईदैन फी यौम जुमा व फी यौम अरफा, कि अरफा भी मुसलमानों का है, तो एक ईद उल फित्र हुई, एक ईद उल अज़हा हुई, एक ईद उल अरफात हुई और एक ईद उल मीना हुई, चार एक ईद उल जुमा हुई, चार ईदें तो हदीस से साबित हो गए और ये सारी ईदें ईद विलादत मुस्तफा की गुलाम हुई, चार ईदें हदीस से साबित हो गई। हर हफ्ते में जुमा आता है और अल्लाह ने फरमाया कि जुमा मुसलमानों की ईद है, तो साल में 52 जुमे आते हैं, तो जुमा की ईद होने पर तो हमारे जहन में कोई हैजान नहीं आता, लेकिन ईद विलादत मुस्तफा आ जाए तो लोगों के जहन में हैजान होता है। नादानो कुछ तो सोचा करो, इसलिए आला हजरत फरमाते हैं और तुम पर मेरे आका की इनायत न सही, और तुम पर मेरे आका की इनायत न सही, नजदियों कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया, नबी से इतने दूर हो गए, मुस्तफा से इतने बेगाने हो गए कि ईद उल अरफा की ईद तुम्हें पसंद हो, ईद उल अज़हा की ईद पसंद हो, सारी ईदें तुम्हें पसंद हो, लेकिन ईद विलादत मुस्तफा पे तुम्हारे पेट में दर्द होने लगे। इसलिए आला हजरत फरमाते हैं जगह जगह पे, आला हजरत ने हमारी और आपकी रहनुमाई फरमाई है, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे कयामत में अगर मान गया, वहां तो सब मानेगा, हुजूर की शान ही ऐसी होगी जब मकामे महमूद पर अल्लाह अपने नबी को सरफराज फरमाएगा तो अव्वल आखिर सब लोग हुजूर के हम्द बयान करेंगे, हुजूर की तारीफ और तौसीफ बयान करेंगे, तो वहां तो सबको मानना, और वो तो बहुत दूर जब कब्र में जब पहली रात होगी वही समझ में आ जाएगा कि हुजूर की शान क्या है। तो हाजरीन मोहतरम बताना मकसूद, बताना मकसूद ये है कि हम जो ईद मिलादुन्नबी जो सेलिब्रेट करते मनाते हैं और आन और अहादीस दोनों से साबित, अब अगर हम नहीं जानते या नहीं पढ़ते या जानने की कोशिश नहीं करते तो ये हमारी कमी है और यही वजह है कि हम पर एतराज होता है, वरना अल्लाह तबारक व तआला ने हर एक चीज का खुलासा कर दिया, हर एक चीज का। आइए मैं अब इससे आगे चलूं कि जुमा जो ईद बना वो क्यों बना, हदीस शरीफ है इन हाजा यौमुल ईद जअलहु अल्लाह लिल मुस्लिमीन फमन जाअ इलल जुमा फलयक्तसिब। मैं तीन बातें आपको बताऊंगा, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जुमा का दिन ईद का दिन है। मैं ईद इसलिए बार बार ईद का मौजू अपना बनाया कि हम जो विलादत मनाते हैं तो जश्न ईद मिलादुन्नबी और ईद के माने होते हैं खुशी करने के, और उन लोगों का जो एतराज होता है वो ये एतराज होता है कि 12 रबीउल अव्वल को हुजूर का विसाल भी हुआ तो तुम लोग गम क्यों नहीं मनाते कि खुशी मनाते हो, तो ईद और ये सारी चीजें मैं आपको बता दूं कि जुमा का दिन ईद क्यों बना। तो हदीस शरीफ में आता है कि जुमा ईद का दिन है, लिहाजा जो शख्स भी जुमा के लिए आए तो उसको चाहिए कि वो गुस्ल करे, वो खुशबू लगाए, अच्छे से तैयार होकर आए, और अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जुमा के दिन मुझ पर कसरत से दुरूद व सलाम पढ़ा। तीन बातें हो गई। अब सवाल यह है कि जुमा का दिन जो ईद बना गुस्ल क्यों करे, दुरूद क्यों पढ़े, इतने बंधन के क्यों आए, और जुमा का दिन ईद क्यों बना। दूसरी हदीस शरीफ समाज कीजिए, अल्लाह के नबी फरमाते इन मिन अफजल अय्यामिकुम यौम जुमा फीहि खुलिक आदम, क्योंकि ये आदम की विलादत का दिन है। अरे जिस दिन जनाब हजरत आदम की विलादत का दिन हो तो वो ईद का दिन हो, और जिस दिन
हमारे और आपके नबी की तशरीफ आवरी हुई, जिनके सदके हजरत आदम को बनाया गया, जिनके सदके सूरज को बनाया गया, कहकशा को बनाया गया, समंदर को बनाया गया, अलगरा सारी कायनात को सजाया गया, तो अगर वो दिन अगर मेरे मुस्तफा तशरीफ लाए तो वो एक ईद नहीं बल्कि करोड़ों ईद। अगर आदम जिस दिन पैदा हो, आदम अबुल बशर, जिसके बारे में मैंने बारह ये हदीस में बताता हूँ आपको कि अल्लाह फरमाता है हदीस कुर्सी के, अगर मोहम्मद को पैदा करना मकसूद ना होता तो मैं अपना रब होना भी जाहिर ना करता। तो जिस दिन आदम पैदा हो वो ईद का दिन हो और खुशियां मनाए, और जिस दिन हमारे और आपके नबी की विलादत हो वो ईद का दिन क्यों ना हो। तो बहरहाल मैंने ईद के हवाले से मतलब बस अब आखिरी बातें, चूंकि आप लोग भी थक चुके हैं और लोग वैसे भी जानते हैं कि इमाम साहब और मुदरिस लोग का काम क्या होता है, दिन भर बैठे रहते हैं, और सही बात है बैठने की आदत ही, आज 4-5 किलोमीटर हम लोग भी चल गए, चल लिए तो थक गए ज्यादा। बस आखिरी बात है मिलाद के हवाले से, बुखारी शरीफ में यह हदीस मौजूद है, अलगरज हदीस की बहुत सारी किताबों में ये हदीस मौजूद है, बहुत सारी किताबों में, मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक, इमाम इब्ने हजर अस्कलानी और इनके अलावा दीगर मुहद्दिसीन है, सब ने इस हदीस को जमा कर दिया। वो हदीस ये है आखिरी बात कि जब हमारे और आपके नबी की विलादत हुई, उससे पहले मैं ये बताना चाहूंगा कि हम लोग जो ईद मिलादुन नबी जो मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, तो इस पर अज्र किया मनाते हैं ना जी, अज्र किया है। जाहिर सी बात है ये मतलब की दुनिया है, बगैर फायदे के कोई कहीं नहीं जाता। तो अब जो आज का जो ये स्टेज सजाया गया, उलमा को मदरू किया गया, आप हजरात बैठे हैं, लंगर का इंतजाम है, तो आखिरकार इस पर अज्र किया है। मैं इस चीज का खुलासा करना चाहता हूँ, और वो भी बुखारी शरीफ की हदीस है। मैं आपको इसलिए बुखारी शरीफ की हदीस बता रहा हूँ कि जो बदमजहब है उनका इतराज़ खाली कुछ भी होगा कहेंगे बुखारी में दिखाइए, जबकि इमाम बुखारी ने खुद अपनी किताब बुखारी को लिखा और कहीं भी इस बात को मेंशन नहीं किया कि जो चीज़ बुखारी में हो उसी चीज़ को मानो, ऐसा कहीं भी उन्होंने जिक्र नहीं किया। लेकिन ये एक उम्मत को बरगलाना है और लोगों के दरमियान निफाक डालना। बहरहाल जब हमारे और आपके नबी की विलादत हुई तो हजरत सुहैबा जो अबू लहब की बांदी थी, उन्होंने आकर अबू लहब को खुशखबरी दी कि मुबारक हो तुम्हें अल्लाह ने भतीजा अता किया, मुबारक हो तुम्हें अल्लाह ने भतीजा अता किया है। ये कुल कुतुब अहादीस में है, कुल कुतुब अहादीस में। तो अबू लहब उसने अपने इस उंगली के इशारे से उसने कहा कि सुहैबा जा, भतीजे के विलादत के सदके मैं तुम्हें आजाद करता हूँ, मैं तुम्हें आजाद करता हूँ। अब सुहैबा आजाद हो गए, और अबू लहब ये वो शख्स था, इतना बड़ा सड़ा हुआ काफिर था कि इसके बारे में पूरी एक सूरत नाजिल हुई, तब्बत यदा अबी लहब, ये पूरी सूरत नाजिल हुई। कुफर पर रहा, सरकशी करता रहा, मरने के बाद हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने ख्वाब में देखा और पूछा कि अबू लहब बताओ तुम्हारी क्या हालत है, क्या हाल है, कुफर पर डटे रहे, ईमान न लाए, क्या हालत है। तो अबू लहब कहता है क्या बताऊं भाई, दिन रात दोजख के अजाब में जलता हूं, दाएं आग बाएं आग, ऊपर नीचे पीछे आग ही आग, इल्ला अन्नल अजाब युखफ्फ अन्नी कुल यौम इस्नैन बशरत अबा लहब बिमौलिदी फातहा। उसने कहा कि भाई क्या बताऊं, दिन रात दोजख के अजाब में जलता हूं, गिरफ्तार हूं, बड़ा परेशान हूं, हाँ लेकिन हर हफ्ता जब पीर का रोज आता है तो मुझ काफिर पर भी तख़फीफुल अज़ाब हो जाता है, मुझ काफिर पर भी अजाब में तख़फीफ हो जाती है, और मेरी इस उंगली से चश्मा फूटता है जिससे मैं पानी पीता हूँ और अपनी प्यास बुझाता हूँ। अबू लहब ने कहा तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने फरमाया कि वो क्यों, क्या वजह है कि हर पीर को तुम्हारे अजाब में तकलीफ हो जाती है। तो अबू लहब कहता है कि पीर के दिन विलादत मुस्तफा हुई थी और ईद मिलाद मुस्तफा के सदके में मैंने सुहैबा को आजाद किया, तो हुजूर के मिलाद का अमल आज भी मेरे अजाब में तकलीफ का फाइस बनता है और मीठा चश्मा पिलाता है आज भी। तो बताना मकसूद ये है कि एक काफिर, सड़ा हुआ काफिर, जिसके बारे में मैं आपको बता दूं
कि पूरी सूरत नाजिल होने के साथ साथ कुरान पाक में है आमालुल कफरति हबाअ मंसूरा والذين كفروا اعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء. इसका तर्जमा यह है कि काफिर का कोई भी अमल हो तो अल्लाह तबारक व तआला उसका बदला उसे दुनिया ही में दे देता है. ليس لهم اجرا في القيامة وفي الاخرة للكفار, यानी काफिरों का कोई भी अमल मैदान महशर में उसके काम नहीं आता. अब वो तो काफिर ही नहीं बल्कि काफिर का सरदार. रब ने फरमाया कि अबू लहब तू काफिर सही बदबख्त सही पर मेरे मुस्तफा का मिलाद तो मनाया था. किसी काफिर को कोई अज नहीं दूंगा मगर मुस्तफा का मिलाद बनाए उसका अज्र बरकरार रहेगा, उसका अज्र बरकरार रहेगा. हजरत इमाम बगवी, हजरत इमाम नबवी, हजरत इमाम बैहकी ये सब फरमाते हैं कि काफिर को जो हुजूर का जो हुजूर के सर के जो अजाब में तकलीफ हो गई ये खास हुजूर के इकराम की वजह है. हादा खासुम भी इकराम अल्लाह. हजरत इमाम नबवी, इमाम बगवी, इमाम नबवी बहुत बड़े बुजुर्ग जिनकी किताब रियाजु सालिहीन पूरे मदारिस इस्लामिया में पढ़ाई जाती है चाहे वो किसी भी मकतबे फिक्र का मदरसा हो, देवबंदी हो, वहाबी हो, तबलीगी हो, सुन्नी अहले सुन्नत वल जमात, वो इमाम नबवी 600 हिजरी के बुजुर्ग वो फरमाते हैं हादा खासुम भी इकराम अल्लाह कि ये खास नबी के इकराम की वजह से. तो बताना मकसूद ये है कि ईद विलादत मुस्तफा जो हम लोग खुशियाँ मनाते हैं इसका सबूत कुरान और अहादीस से है. अब मैं एक बातें बताकर कि इस हदीस पर बाज़ लोग इतराज़ करते हैं कि ये हदीस जो है ये हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने कोट किया और हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे, ये एक एतराज़ होता है. तो उसका जवाब भी मैं देता चलूँ कि ये हदीस जो हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने रिवायत किया तो ये ईमान लाने के बाद, ईमान लाने के बाद आपने इसको रिवायत किया. दूसरी बात ये है कि अगर ये हदीस मोतबर न होती तो इमाम बुखारी कभी भी बुखारी शरीफ में इस हदीस को कोट ना करते क्योंकि उनके एहतियात का आलम यह था कि सैकड़ों मील दूरी सफर तय करके जाते और अगर एक आदमी को किबला के जानिब अगर थूकता देखते तो वापस पलट आते और उसे हदीस नहीं लेते, इतना एहतियात करते वो लोग हदीस लेने में. तो अगर इस हदीस पे कोई एतराज़ करे तो यही काफ़ी है कि बुखारी शरीफ में ये हदीस मौजूद है. तो अलगरस बताना मकसूद ये है कि ईद मिलादुलनबी सेलिब्रेट करें, मनाएं, खुशियाँ मनाएं हुजूर की आमद पर. ये अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, हुजूर के अमल से भी जारी है, फुकहाए किराम और अइमा किराम से भी साबित है. अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि कहने और सुनने से ज़्यादा हम लोगों को इस पर अमल करने की तौफीक और रफीक अता फरमाएँ. वमा अलैना इल्लल बलाग. अस्सलामु अलैकुम.